तुम उसे 230 तक नहीं ले जा पाते, इस ट्रैक पर भी नहीं। तुझे क्या लगता है, तू मुझसे अच्छी गाड़ी चलाता है? ये तो सब जानते हैं, ये तुमसे बेहतर ड्राइवर है। तेरी जबान बहुत चलती है पीठ। पीछे हट तीनों। तू जहाँ बोलेगा वहां रहूंगा। मिट्टी पर, रास्ते पर, बोल कहाँ रेस लगाएगा? अगर तू यही चाहता है तो